अस्पतालों में बहुत सारे ऐसे वेंटिलेटर मरीज़ होते हैं जो जिन्हें डॉक्टर जवाब दे देते हैं। उनके अलावा है कि इनको कुछ नहीं पता होता क्या करना है, कहाँ जाना है, किससे मदद लेनी है। तो कुछ लोग फेसबुक ग्रुपों में जाके पोस्ट करते हैं। ये भी किसी फेसबुक ग्रुप के अंदर एक पोस्ट थी जिसके अंदर से मैंने एक मैसेज उसमें से क्रॉप किया है। उस लड़की की तो बहरहाल डेथ हो गई जिसके हवाले से ये बात थी, तो उसकी डेथ हो चुकी। और कैलकुलेशन वगैरह आपको खुद ही समझ में आ रही है तो हॉस्पिटल वाले कितना मांग रहे थे। सो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ भाई कि अगर आप का कोई रिश्तेदार या आपके किसी रिश्तेदारों का कोई रिश्तेदार या दोस्त यार अहबाब वगैरह में कोई वेंटिलेटर पे पड़ जाए और डॉक्टर जवाब दे दें, सो आप पहली फुर्सत में मुझसे कांटेक्ट कर लें लेजेंडरी फ्रीलांसर के थ्रू। लेजेंडरी फ्रीलांसर के थ्रू गूगल पे लिखें लेजेंडरी फ्रीलांसर, आपको वेबसाइट मिल जाएगी। जाएँ उस वेबसाइट के थ्रू मुझसे कांटेक्ट कर लें, इन्फॉर्मेशन भेजें, केस की डिटेल तफसील वगैरह जो कुछ है, फिर प्रोसीजर के हिसाब से मैं बात करूँगा। मुझसे ही बात होगी, ठीक है, मैं ही बात करूँगा। मुझे केस की डिटेल भेज दी जाए। वेंटिलेटर केस लाइलाज होना चाहिए, डॉक्टर जवाब दे चुके हों, उस केस पर मैं हाथ डालूंगा अल्लाह के फजल से। मैं ऐसे ही वेंटिलेटर केसेस के लिए अपनी सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ। लेजेंडरी क्योर सर्विस है मेरी, और ये लाइलाज मरीज़ों के लिए है। लेकिन इसके इस कैटेगरी के अंदर स्पेशली मैं जो डील कर रहा हूँ वो ला इलाज वेंटिलेटर केसेस हैं जहाँ पे डॉक्टर जवाब दे जाते हैं। उस लड़की की डेथ हो गई ना, बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है। कोरोना जब आया था, कोरोना की वजह से भी बहुत सारे लोग अस्पतालों में मर गए। सो देखें, अस्पताल वालों के पास आप जाएं, वो तो आपको पर डे एडवांस और पर डे चार्जेस देंगे, मांगेंगे। उनका उनका तो वो तो सर्विस दे रहे हैं। अच्छा, वहाँ पे एक चीज़ ये होती है कि बहुत सारे लोग जब अस्पतालों में जाते हैं वहाँ फटाफट पैसे भी जमा करा देते हैं जिनके पास होता है। और बड़े बड़े अस्पतालों में जाते हैं, लाखों रुपए जहाँ पे देते हैं, वहाँ पैसे देते में लोगों को इंसानियत याद नहीं आती कि वो उनको फ़ीस अभी लगा लेसन दिखा सुनाए, लेक्चर सुनाए, हेल्प सुनाए कि भाई डॉक्टर मदद कर रहा है तो पैसे क्यों मांग रहा है। भाई डॉक्टर है तो पैसे भी देंगे। लेकिन जब बात ये आती है कि कहीं पे वो लोगों को ऐसा कोई बंदा मिल जाए जो उनकी मदद कर रहा हो, भाई डॉक्टर मदद कर रहा है, कोई और बंदा आ जाए कि मदद कर रहा है, लेकिन वहाँ अल्लाह का नाम आ जाए तो वो उसको समझते हैं कि वो शख्स जो अल्लाह का नाम इस्तेमाल कर रहा है वो उसको अपने बाप का नौकर समझ लेता है कि वो उनके लिए फ्री में काम करे। ऐसा नहीं होता, ऐसा होना भी नहीं चाहिए। अल्लाह इतनी मामूली हस्ती नहीं है। हाँ, अल्लाह को जितना डिग्रेड किया हुआ है ना सोसाइटी में, मुआशरे के अंदर, अल्लाह का नाम वालों को, मौलवियों को, रूहानी काम वालों को, ये नहीं चलेगा। मेरे साथ तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा अल्लाह के फजल से। मैं तो हूँ लेजेंडरी फ्रीलांसर बाद मर्सी ऑफ अल्लाह, और मैं अपनी प्रोफेशनल सर्विस दे रहा हूँ। मैं अपनी प्रोफेशनल सर्विस के प्रोफेशनल चार्जेस लेता हूँ, और मिनिमम मेरी फ़ीस 2 लाख से शुरू होती है 20 लाख तक, नॉर्मल रेट लाइलाज मरीज़ पर। हाँ, अगर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, बहुत गरीब हो, तो वो दैट इज़ अ डिफरेंट केस सिनेरियो। उसके हवाले से जो होता है फिर मैं उस पर अपनी फ़ीस, हो सकता है उससे फ़ीस ना लूँ, लेकिन उसे बहरहाल वो तमाम अखराजात तो इन्वेस्ट करने पड़ेंगे जो उस काम के लिए ज़रूरी सामान पर और चीज़ों पर इस्तेमाल होता है। जैसे मिसाल के तौर पर अगर बकरे ज़िबा करवाने, कुर्बानियाँ करनी है, तो लगा लें एक एक दो बकरे, 2-3 बकरे भी कुर्बान अगर करने हैं अल्लाह के लिए, अल्लाह की खुशी के लिए, और उसका सवाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और दीगर अम्बिया कराम, शोहदा इस्लाम वगैरह को पहुँचाना हो, तो बकरे वाला फ्री में तो बकरे नहीं देगा आपको, ठीक है। तो मैं अपनी जेब से तो भरूँगा नहीं। तो ये तो सिंपल सी बेसिक चीज़ बता रहा हूँ। बाकी सब चीज़ें जो हैं इसके अलावा होती हैं। सो अगर कोई भी वेंटिलेटर केस हो, आ जाएँ लेजेंडरी फ्रीलांसर के थ्रू मुझसे कॉन्टेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। प्रोफेशनल सर्विस होगी, प्रोफेशनल चार्जेस हैं, प्रोफेशनल हेल्प है। सर्विस की गारंटी ये है कि मिनिमम 3 दिन का टाइम होगा, मिनिमम। वैसे तो इससे भी ज़्यादा फास्ट रिजल्ट के लिए मैं 2 घंटे भी बोल सकता हूँ, ठीक है। मेरे पास और बहुत सारे मुख्तलिफ पैकेजेस हैं, लेकिन मैं इस नोयत को रखते हुए कि वेंटिलेटर पे केसेस पे लोग पड़े हुए होते हैं अस्पताल में, 1-1 हफ़्ता 2-2 हफ़्ता भी रहते हैं। सो लेकिन मसला ये होता है कि डॉक्टर जवाब दे जाते हैं तो वो फिर पर डे चार्जेस चल रहे होते हैं अस्पताल वालों के, मरीज़ में इंप्रूवमेंट तो आती नहीं है। ऐसे बहुत से केसेस हुए हैं जिसमें लोगों ने शक किया, मर गए उनके रिश्तेदार, वो अस्पतालों के डॉक्टरों पे पड़े पड़े चले गए। कुछ को कुछ ने हेल्प ली, उनको रिजल्ट मिला। लेकिन बात में आती है जब किसी को थोड़ी बेहतरी मिल जाती है तो इशू ये होता है, वो ये समझते हैं कि डॉक्टरों की दवाई से बेहतरी आ गई और काम नहीं हुआ था। क्योंकि मेरी जो सर्विस है ये फ़िज़िकल वाली सर्विस नहीं है। मैं आपसे मुलाकात नहीं करूँगा, मैं आपके अस्पताल पे नहीं आऊँगा, ना आपको मैं अपने पास बुलाऊँगा, ना आपके मरीज़ को अपने पास बुलाऊँगा। आप पाकिस्तान में, इंडिया में, कनाडा में, अमेरिका में, किसी भी कंट्री में आप या आपका कोई पेशेंट, मुझसे मुलाकात की ज़रूरत ही नहीं, ना मैं आऊँगा। इंटरनेट के ज़रिए सर्विस है, फ्रीलांसर हूँ मैं। वायरलेस के थ्रू स्पिरिचुअल वायरलेस सिस्टम, स्पिरिचुअल वायरलेस ट्रीटमेंट बाय द पावर ऑफ अल्लाह, अल्लाह वाहिद अल कहार, द होली माइटी किंग ऑफ यूनिवर्स। शिफा अल्लाह ही देता है। सो काम इसी तरह से होगा, स्पिरिचुअल वायरलेस
के दौर पे, बड़ी बड़ी एडवांस टेक्नोलॉजी के दौर में आप रह रहे हैं, वायरलेस के दौर में रह रहे हैं, तो इतना शक में ना पड़ना है, शक में पड़ने वाले महरूम रह जाते हैं। सो अगर है कोई, ट्राई करें, देखें, एक हफ्ते के अंदर देख लें, 3 दिन का टाइम होगा, एक हफ्ता बहरहाल मैं टाइम 7 डेज दूंगा, एक हफ्ता, 3 दिन तक में देखें क्या आता है। अगर आपको एक हफ्ते में बेहतरी ना मिले मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक, जो रिपोर्ट टेस्ट वगैरह सब कुछ मैं लूँगा बिफोर द वर्क, सब कुछ मैं लूँगा व्हाट्सएप के ज़रिए, सॉरी अपने वेबसाइट के थ्रू, जब आप फॉर्म भरेंगे मुझे उसके मैं फिर सबूत लूँगा, मैं खुद अप्रोच करूँगा, आप जब सारी इन्फॉर्मेशन मुझे भेज देंगे व्हाट्सएप नंबर वगैरह, मैं फिर अप्रोच करूँगा, मुझे मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट चाहिए होंगी, मेडिकल जो कुछ भी है मरीज़ से मुतालिक, प्रूफ ऑफ इनक्रेबल ऑन वेंटिलेटर, बगैर प्रूफ के मैं कैसे नहीं लूँगा। बहुत लोग झूठ बोलते हैं, बाद में बदल जाते हैं, फिर बात ख़राब होती है, तो मैं उस चक्कर में नहीं जाऊँगा। बिल्कुल प्रोफेशनल काम, फ्रीलांसर क्लाइंट के तौर पे आप काम करेंगे मेरे साथ, और सर्विस के लिए इतना मैं सिर्फ दूंगा कि अगर रिजल्ट नहीं मिलेगा, बेहतरी नहीं मिलेगी, मैं पूरे पैसे वापस कर दूंगा। मैं अपने क्लाइंट की सेटिस्फेक्शन के लिए काम करता हूँ, मतलब बियॉन्ड द सेटिस्फेक्शन, वो सेटिस्फाई हो कि जिस चीज़ के लिए वो पे कर रहे हैं उनको वो रिजल्ट मिले। अगर नहीं मिलता तो आई डोंट डिज़र्व टू कीप देयर मनी। इंटरनेशनल लेवल पर मैंने आईटी सर्विसेज में भी मेरा एक उसूल रहा, और मैं इसी तरह काम करता रहा हूँ। आईटी सर्विसेज तो मैं इंटरनेशनल क्लाइंट को ही देता हूँ, लेकिन स्पिरिचुअल सर्विसेज के लिए मैंने कोई कंट्री वाली कैद नहीं रखी है, क्योंकि इसका ताल्लुक इंसानों की ज़िंदगी से है, बचाने से, जान बचाने से, और बहुत कुछ इस्तेमाल करना पड़ता है, रूहानी ताकत और स्पिरिचुअल वाले सिस्टम जो कुछ भी है। सो आपको बहरहाल उसकी साइंस में जाने की ज़रूरत नहीं, आपको रिजल्ट चाहिए ना कि बेहतरी आ जाए उस मरीज़ में जो बेहतरी नहीं आ रही, लाइलाज कह दिया डॉक्टरों ने। सो देखें फिर उस मरीज़ में 3 दिन में बेहतरी कैसे आती है, कितनी % आएगी वो अल्लाह की मर्ज़ी पर। अल्लाह 5% बेहतरी देता है, 10% देता है, या 50% देता है, या मायरेकल डेमोस्ट्रेट कर देता है और वो बंदा पूरा ही ठीक हो जाता है, ये अल्लाह की मर्ज़ी पे होगा। लेकिन बेहतरी अल्लाह के हुक्म से ही आएगी, जो भी बेहतरी आएगी, कितना फ़ीसद वो अल्लाह डिसाइड करेगा। मेरा काम ये है कि मैं अपने एफर्ट्स यूज़ करूँ, उन स्पिरिचुअल स्किल्स को इस्तेमाल करते हुए जो मेरे पास मौजूद हैं अल्लाह के फजल से, जो मैंने सीखी हुई हैं, ठीक है। जस्ट लाइक टेक्निकल स्किल्स ऑफ IT, मैंने स्पिरिचुअल स्किल भी सीखी है, और भी मेरे पास बहुत कुछ है अल्लाह के फजल से। लेकिन लाइलाज मरीज़ों को वायरलेसली स्पिरिचुअली ठीक करने की स्पिरिचुअल स्किल मैंने अपने स्पिरिचुअल मेंटर से सीखी, ठीक है, अल्लाह के फजल से। सो आप ट्राई करें, इत्मीनान रखें, पैसे आपके कहीं नहीं जाएंगे। पैसे आपको रिज़ल्ट ना मिलने की सूरत में, एक बात करता हूँ, वो जिस तरह ऑनलाइन फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे लोग स्क्रो करते हैं इंटरनेशनल क्लाइंट, अगर आप फ्रीलांसर हैं डेफिनेटली, तो ये मैं फ्रीलांसर्स के लिए मैसेज दे रहा हूँ ना। सो अगर आप फ्रीलांसर होते हुए समझते हैं इस चीज़ को, तो आपको पता है कि डिपॉजिट तो क्लाइंट से पैसे करवाने होते हैं, जब तक ऑर्डर नहीं मिलेगा। फाइवर पे जैसे ऑर्डर होता है, और फ्रीलांसिंग वेबसाइट पे एस्क्रो करने पड़ते हैं क्लाइंट को पूरा पैसा, जो फीस है, फिर काम शुरू किया जाता है। अगर आप ट्रस्ट कर सकते हैं तो डायरेक्ट पाकिस्तानी बैंक अकाउंट में जमा करा देंगे पूरी फीस। अगर आप ट्रस्ट नहीं कर सकते तो फिर मैं भी ट्रस्ट तो नहीं कर सकता ना किसी भी रैंडम स्ट्रेंजर पे, फिर आप इंटरनेशनल फ्रीलांसिंग वेबसाइट के थ्रू पैसे जमा कराएंगे।